ये देखिए दोस्तों, पंजाब में ओवरब्रिज के ऊपर मैं गाड़ी लेकर जा रहा हूँ और नीचे देखिए बाढ़ आई हुई है और 3 ट्रक फंसा है बाढ़ में। ध्यान से देखिए, आपको ट्रक दिख रही होगी और बारिश भी बहुत तेज हो रही है। पता नहीं किसे ट्रक निकलेगा, फिर भी गाड़ी आ जा रही है। देखिए 3 ट्रक फंसा है पंजाब में बारिश की वजह से।